Hello dear students, welcome back to Science Wise. Today we are going to study chapter number 9 of class 5, that is circulatory and excretory system. In this chapter we are going to learn about the circulatory system, how blood flows in our body, excretory system. So we are going to study these three things in very much detail. So let us start with the get ready exercise. ठीक है, a get ready exercise is there to warm up your brain. The question is, sort and write the names of the organ in the appropriate box. Some name of the organs are given to you and the system name is given. So you have to sort out the name of the system which the organs belong to. Okay. So one is the circulatory system and the other one is the excretory system. We'll start with here. Ureterus, it is in excretory system. Kidney belongs to excretory system. Urinary bladder belongs to excretory system. Urethra belongs to excretory system. So these four organs you have to write in this box. 1, 2, 3, and 4. You have to write all the four organs in the excretory system. Now, the circulatory system. The organ belonging to circulatory system are blood vessel. The first organ is blood vessel. Second is heart. Third is blood. So, these three organs you have to write it here. Okay. So, our body needs nutrients, water and oxygen for growth and to be alive. हमारी बॉडी को क्या क्या जरूरत है बच्चे? Nutrients, water, oxygen for growth and to be alive. Growth के लिए और जिंदा रहने के लिए हमें इन सारी चीजों की जरूरत है. तो ये सारी चीजें हमारी बॉडी में proper supply, transport कौन सा सिस्टम करता है? Excretory system. ठीक है, excretory system helps to transport these throughout our bodies. The excretory system helps to remove waste product from our body. ठीक है, excretory system का क्या काम है बच्चे? Removal of waste product from our body. Now let us learn about circulatory system and excretory system. The first is circulatory system. So here we will study about the circulatory systems. The organs involved in circulatory system are blood, blood vessel and heart. ठीक है, तीन organ involved है, कौन से? Blood, blood vessel and heart. Always remember this. First we will start with blood. What is blood? It is a red color fluid that flows throughout our body is the blood. और ब्लड का रेड कलर क्यों होता है? ब्लड का रेड कलर इसलिए होता है ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ एन ऑक्सीजन कैरिंग पिगमेंट कॉल्ड हीमोग्लोबिन. ब्लड इज रेड ड्यू टू हीमोग्लोबिन एंड हीमोग्लोबिन कैरीज ऑक्सीजन. ब्लड कैरीज ऑक्सीजन टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी. ठीक है, दिस इज द फंक्शन ऑफ ब्लड. That it carries oxygen to all the part of body and collect carbon dioxide and take it to the lungs. ठीक है, blood का काम क्या है? पहले oxygen को पूरे body parts में लेके जाना, then carbon dioxide को lungs तक लेके जाना. It also absorbs nutrients from digested food and transport these nutrients from the intestine to different part of the body. ठीक है, इसका एक और काम है क्या बच्चे? एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स. ठीक है, डाइजेस्टेड फूड से जो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब हो जाते हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन करता है ये इंटेस्टाइन से वेरियस पार्ट ऑफ द बॉडी. ठीक है, अब आप से इट करेक्ट देखिए यहाँ पे हीमोग्लोबिन. द वर्ड इज हीमोग्लोबिन. प्रोनाउंस कैसे करेंगे इसको? हीमोग्लोबिन. The blood also transports the waste produced in the body to the kidneys. It is a fact that a healthy human contains 4.5 to 5.5 liters of blood. ठीक है, एक healthy human के पास कितना blood होता है बेटा? 4.5 से
5.5 लीटर्स ऑफ ब्लड. नाउ ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स क्या होती हैं? ये ब्लड जिन पतले से फाइन ट्यूब्स होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं ये? फाइन ट्यूब्स होते हैं जिसके अंदर ब्लड फ्लो होता है, और इसको हम क्या बोल देते हैं? ब्लड वेसल्स. ब्लड वेसल्स फॉर्म अ नेटवर्क दैट रन थ्रू आउट आवर बॉडी. ब्लड वेसल्स क्या करते हैं? एक नेटवर्क फॉर्म करते हैं जो हमारी पूरी बॉडी में होता है. देखो ऐसे ये डायग्राम देखो, ये आपको ब्लड वेसल्स दिख रहे हैं ना, ये पूरी बॉडी में है ये ब्लड वेसल्स, है ना. तो ये ब्लड वेसल्स जो है ये आपके बॉडी में एक नेटवर्क फॉर्म करते हैं, ठीक है. क्या फॉर्म करते हैं बच्चे? नेटवर्क, ठीक है. और इन्हीं ब्लड वेसल्स के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन होता है ब्लड का. अब कितने टाइप्स के ब्लड वेसल्स होते हैं? देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ ब्लड वेसल्स, दैट इज आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज. आर्टरीज, आर्टरीज का मेन फंक्शन क्या है? कि ये ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ब्लड हार्ट से, ठीक है, हमेशा याद रखना बेटा, हार्ट से डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी, कहां से? हार्ट से ब्लड को लेके जाती है और बॉडी में ट्रांसपोर्ट करती है, ठीक है. और वेन्स क्या करती है? वेन्स का काम भी ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ब्लड है, लेकिन कहां? डिफरेंट पार्ट ऑफ बॉडी से ये ब्लड लेके जाती है और हार्ट को देती है, ठीक है, जस्ट अपोजिट टू आर्टरीज. कैपिलरीज, कैपिलरीज क्या है? वेन्स और आर्टरीज छोटे छोटे ट्यूब्स में डिवाइड हो जाती है, ठीक है, छोटे छोटे ट्यूब्स. देखो आप यहाँ पे, ये आपकी आर्टरी है ना, ये आपकी क्या हो गई? आर्टरी, ठीक है, और ये हो गई आपकी वेन, है ना. आर्टरी जो है वो ऑक्सीजन रिच ब्लड को कैरी करती है, और वेन्स जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड को कैरी करते हैं. और जो आर्टरीज और वेन्स जब डिवाइड हो जाती हैं छोटे छोटे से ट्यूब्स में बेटा, तो हम उसको क्या बोलते हैं? उसको हम बोल देते हैं कैपिलरीज. तो एक बार और मैं आपको डेफिनेशन बताती हूँ. बोथ द आर्टरीज एंड द वेन्स डिवाइड्स इंटू स्मॉल या फाइन ट्यूब्स, ठीक है, किसमें डिवाइड हो जाती है? फाइन ट्यूब्स कॉल्ड कैपिलरीज. द कैपिलरीज आर द स्मॉल ब्लड वेसल. कैपिलरी क्या है? स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल्स है. कैपिलरीज क्या है बच्चे? स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल. दे हेल्प इन द एक्सचेंज ऑफ गैसेस, न्यूट्रिएंट्स एंड वेस्ट, ठीक है. इतना क्लियर हुआ बेटा? चलो अब हम इट इज अ फैक्ट पे आते हैं. तो फैक्ट क्या बता दिया इन्होंने, जल्दी से हम पढ़ते हैं इसको, कि आर्टरीज कैरी ब्लड रिच इन ऑक्सीजन. अच्छा, ब्लड रिच इन ऑक्सीजन है तो हम उसे क्या बोलेंगे बेटा? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है. आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है, और ये हार्ट से ब्लड को डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडीज तक पहुंचाती है, ठीक है. और वेन्स क्या करती है? वेन्स जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड और वेस्ट गैसेस को कैरी करती है, जिसको हम बोलते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है. ऑक्सीजन रिच ब्लड को हम बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड, कार्बन रिच ब्लड या वेस्ट गैसेस रिच ब्लड को हम बोलते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है. हमेशा याद रखना, आर्टरीज का फंक्शन क्या है? कि वो ब्लड को हार्ट से बॉडी पार्ट्स तक लेके जाती है, और वेन्स का फंक्शन क्या है? कि वो बॉडी पार्ट्स से ब्लड को हार्ट तक पहुंचाती है, ठीक है. नाउ हार्ट, व्हाट इज अ हार्ट? दिस इज हार्ट, दिस इज द डायग्राम ऑफ हार्ट. इट इज अ मस्कुलर ऑर्गन विच इज लोकेटेड इन आर चेस्ट. कैसा ऑर्गन है ये? एक स्ट्रॉन्ग मस्कुलर ऑर्गन है जो कि आपके चेस्ट में लोकेटेड है. इसका मेन फंक्शन क्या है बच्चे? पंप द ब्लड टू डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी, है ना. इसका मेन फंक्शन है कि ये ब्लड को पंप करता है डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी के. दैट इज व्हाई और देयरफॉर इट इज नोन एज द पंपिंग ऑर्गन. और इसीलिए ये क्या बोलते हैं हम इसको? पंपिंग ऑर्गन ऑफ द बॉडी, बिकॉज इट वर्क्स लाइक अ पंपिंग मशीन. द मसल्स ऑफ द हार्ट कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स. मसल्स कैसे काम करती है? कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स, ठीक है. कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन शो करती है मसल्स, और ब्लड को पंप करती है थ्रू आउट आर बॉडीज. अब हार्ट का प्रॉपर लोकेशन क्या है? द हार्ट लाइज बिटवीन द लंग्स एंड इज
slightly towards the left side of the chest. Okay. Now get it right. The heart has valve in it. Heart ke andar kya hote hain? Valves. The blood once pumped by the heart cannot flow back. Ek bar jo blood pump ho gaya heart se, wo wapas reverse nahi ho sakta, wapas flow back nahi ho sakta. To it as the walls prevent the backflow of the blood. Now find it out is given over there. Press your palm on your chest. Can you feel a slightly thumping motion? What is this called? This you have to find it out by yourself. A very small activity, an interesting activity is this. You can perform it. Now one more activity is given over there. Activity 1. You can read it and you'll get it very easily. Actually, it is about human heart. So it's okay, no problem with this. Come on, move to the next topic. How blood flows in the body. Blood kaise body mein flow hota hai, theek hai? ये हम बच्चे डायग्राम के फॉर्म में समझेंगे, है ना? जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड होता है ना, द कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड मूव्स फ्रॉम डिफरेंट ऑर्गन टू द हार्ट. अब ये बॉडी है हमारी, है ना, यहां से क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड जो है वो आपका हार्ट की तरफ मूव करता है. फिर हार्ट क्या करता है, द कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड is pumped to the lungs by heart. Heart भी ये blood रख के क्या करेगा, deoxygenated blood रख के, तो heart क्या करता है, इस blood को lungs के पास भेज देता है. अब lungs के पास तो पहले से ही oxygen trapped है, क्योंकि lungs क्या करती है, respiration. तो जब lungs respiration करती है तो वो alveoli में O2 यानी कि oxygen को trap करके रख लेती है, ठीक है? तो जैसे ही blood इसके पास आता है तो lungs क्या करती है, उस डीऑक्सीजनेटेड या कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड में से कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल देती है, CO2 को निकाल देती है और ऑक्सीजन को ऐड करके ब्लड को आगे पहुंचा देती है हार्ट के पास. ऑक्सीजन रिच ब्लड मूव्स फ्रॉम लंग्स टू द हार्ट, ठीक है, हार्ट के पास इसने क्या पहुंचा दिया, ऑक्सीजन रिच ब्लड को पहुंचा दिया और कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स ने अपने पास रख लिया, ठीक है. फिर अब जब ऑक्सीजन रिच ब्लड हार्ट के पास आता है बेटा, तो हार्ट क्या करता है, हार्ट इस ब्लड को पंप कर देता है डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी. हार्ट क्या करता है, इसको डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी को पंप कर देता है. द हार्ट पंप्स द ऑक्सीजन रिच ब्लड टू डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी. नेक्स्ट टॉपिक इज अदर थिंग्स कैरीड By the blood. और दूसरी क्या क्या चीजें हैं जो ब्लड कैरी करता है. Beside oxygen, the blood also carry other materials. When the blood is circulated या circulates through the blood vessels, the digestive system, it absorbs nutrient. ठीक है, न्यूट्रिएंट का एब्जॉर्प्शन करता है कहां से, डाइजेस्टेड फूड से, और उसको ट्रांसपोर्ट कर देता है डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी. सेकेंड है, while moving through different organs such as liver, the blood carries waste and help in the removal of waste from the body. पहली बात तो transportation कर रहा है किसका, nutrients का, और दूसरा blood removal कर रहा है किसका, waste products का. Next topic is heartbeat and pulse. Heartbeat और pulse क्या होती है, और उसके पहले हम say it correct पढ़ेंगे, तो pronounce it. स्टेटोस्कोप. When the muscle of the heart contracts and relax, जब हमारे हार्ट की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होती हैं, तो क्या होता है, द हार्ट पंप्स द ब्लड इन आर बॉडी. द मूवमेंट ऑफ द मसल्स प्रोड्यूस अ साउंड कॉल्ड हार्ट बीट. कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन से जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको हम क्या बोलते हैं, हार्ट बीट. We can feel this movement when we place our hands slightly to the left side of the chest. A healthy heart
A healthy heart beats 60 to 80 times in a minute. Kitni bar? 60 to 80 times in a minute. Doctor use stethoscope to listen our heartbeat. Doctor kya use karte hain? Stethoscope use karte hain hamari heartbeats ko listen karne ke liye, sunne ke liye. Theek hai? अब आ जाओ बेटा पल्स पे. पल्स क्या होती है? दोनों चीज बिल्कुल ही डिफरेंट है. ठीक है, हार्ट बीट आपने अभी पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे क्या? पल्स. द रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन. कैसा कॉन्ट्रैक्शन? रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन ऑफ द हार्ट इज ऑल्सो फेल्ट इन योर आर्टरीज. दिस इज कॉल्ड पल्स. यू कैन फील इट बाय प्लेसिंग टू फिंगर्स ऑफ योर हैंड ऑन द रिस्ट of another hand. See, in this manner you can feel it. आपकी इच्छा हो तो अभी आप 2 मिनट वीडियो पॉज करो और ऐसे फील करके देखो, आपको फील होगा. The pulse rate is same as your heart rate. Now find it out. Place your two fingers on the wrist of your other hand and count your pulse for a minute. This is your pulse rate. You just take a clock, set it as a 1 minute stopwatch, and you can count your pulse rate by this method, by this, follow this diagram and you can do it. You know, feeling the pulses. Now think and discuss. This question is very easy. You can do it by your own. So, bache, excretory system, this we are going to study in the part 2 of this video, of this chapter video. ठीक है, this was your part 1. ठीक है, ये आपका part 1 था इस chapter का. Hope so you have enjoyed this video, you have learned many things from this video. Keep on watching, keep on learning. Thank you, bache. Stay tuned to ScienceWise.